कहते हैं जिंदगी लंबी नहीं हसीन होनी चाहिए। तस्वीर में दिख रहे इस अरबपति की लाइफस्टाइल कुछ ऐसी है जिसे हर कोई जीना पसंद करेगा। इनके लिए पैसा पानी के बराबर है जिसे ये यूं ही बहा देते हैं। दुनिया के सबसे आलीशान महल में रहना, महंगी से महंगी गाड़ियां और प्राइवेट जेट में सफ़र करना और एक से एक खूबसूरत लड़कियों के साथ घूमना, ये है इस नवाबजादे की पहचान। सही में जिंदगी तो ये जी रहे हैं, हम तो सिर्फ काट रहे हैं।